बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर हूँ आपके खिदमत में पाकिस्तान वेदर अपडेट के साथ। नाजरीन, महकमे मौसमियात ने आज शाम रात तक मज़ीद मुल्क में बारिशों की बड़ी पेशंगोई कर दी। कहाँ कहाँ पर बारिशें यालाबारी का इम्कान, तो ताज़ा तरीन रिपोर्ट शेयर करूँगा। अगर आप रोज़ाना चाहते हैं कि मौसम के हाल से बाखबर रहें तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आसानी से पहुंच सके। शुक्रिया। वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक महकमा मौसमियात के मुताबिक आज से बलूचिस्तान के शुमाली व कुछ वस्ती इलाकों बारखान, डेरा बुगटी, हरनाई, लोरालाई, कोलो, ज़ियारत, चमन, ज़ोब, पशीन, सिब्बी, किला सैफुल्लाह, मुस्लिम बाग, किला अब्दुल्ला, खारौन, खुजदार के इलाकों में गरज चमक और तेज़ आंधी के साथ बारिश का इम्कान। जनूबी खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों वाना, टांक, डेरा इस्माइल खान में भी इस दौरान बारिश की तवक्को है। कोई सुलेमान से मलिका इलाकों, फोर्ट मनरो, तुनजा, रुकनी के इलाकों में भी इस दौरान गरज चमक और तेज़ आंधी के साथ बारिश की तवक्को है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क और खुशगवार रहेगा। मज़ीद 5 से 7 रोज़ तक खतरख्वाह बारिश का इम्कान नहीं है। 12 मार्च से स्पेल आने की उम्मीद है, जिसकी मज़ीद अपडेट इंशाल्लाह हम आपको वक्त आने पर शेयर करेंगे। उम्मीद है कि इस सिलसिले से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मज़ीद ज़बरदस्त बारिशों, यालाबारी, आंधियों और बर्फ़बारी के ज़बरदस्त इम्कानात हैं, जिसकी अपडेट वक्त पर दी जाएगी। शुक्रिया।